HJ न्यूज की रिपोर्ट। ज़्यादा जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक्ट्रेस रीमा लागू की मौत को लेकर उनके एक्स हस्बैंड विवेक लागू अहम खुलासा किया है। एक वेबसाइट को दिए इंटरव्यू में विवेक ने बताया है कि कैसे अचानक उनकी तबीयत बिगड़ी और नींद में ही उन्होंने दम तोड़ दिया। बता दें कि आखिरी वक्त में टीवी शो नामकरण में मेन एंटागोनिस्ट दयावंती का रोल कर रही रीमा का 18 मई गुरुवार को सुबह 3:20 बजे निधन हो गया था। रीमा को हार्ट से रिलेटेड कोई शिकायत नहीं थी। यह बहुत बड़ा झटका था। जब रीमा ने बेचैनी की शिकायत की तो बेटी मृण्मयी और दामाद विनय वैकुल उन्हें अंधेरी के कोकिलाबेन अस्पताल ले गए। तब 1 बज रहा था और उन्हें लगा कि कोई देरी से करने से अच्छा है कि अस्पताल में जांच करा लेनी चाहिए। ऐसा लग रहा था जैसे कि उन्हें एसिडिटी की वजह से दिक्कत हो रही थी। अस्पताल में जब रीमा को एडमिट कराया गया तो ईसीजी की गई, तब पता चला कि उन्हें माइल्ड हार्ट अटैक आया था। वे आईसीयू में एडमिट थीं। विवेक बताते हैं, मृण्मयी और विनय ने हमारे फैमिली डॉक्टर से संपर्क किया और सब कुछ समझाया। इस दौरान रीमा को नींद आ गई और उन्होंने खर्राटे लेने शुरू कर दिए। तभी अचानक उनका पल्स रेट और ब्लड प्रेशर बहुत बिगड़ गया। डॉक्टर्स भागे लेकिन उन्हें बचा नहीं सके। उस वक्त सुबह के 3:20 बज रहे थे। विवेक के मुताबिक वे अस्पताल में मौजूद नहीं थे, बल्कि रीमा की मौत की खबर मृण्मयी और विनय ने उन्हें घर आकर दी थी।